बहुत लोग ये सोचते हैं कि अगर कोई व्यक्ति स्नोरिंग कर रहा है या खर्राटे ले रहा है वो डीप स्लीप में है, पर ये गलतफहमी है। अगर स्नोरिंग बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत लाउड हो रहा है और व्यक्ति बीच बीच में सोते टाइम उठ जा रहा है, सांसें ले रहा है, तो एक डेंजर साइन हो सकता है। वैसे एक ऐसा कंडीशन है, वैसे होता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जिसमें सोते टाइम एयर फ्लो इंसान का रुक जाता है। अगर प्रॉपर टाइम में इसका अगर ट्रीटमेंट नहीं किया गया तो फ्यूचर में हार्ट के, लंग्स के और ब्लड प्रेशर के जैसे बहुत सारे इश्यूज आ सकते हैं। अगर आप ओवरवेट हैं तो अपना वेट लॉस कीजिए और जल्दी से जल्दी डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए इस परेशानी के लिए।